बोलो उसको सब्सक्राइब कर दो। ये है डेंजरस, सिर्फ एक पट्टे की जान सीधा नीचे। मुझे तो कोई रास्ते में कोई पेट्रोल पंप नहीं दिख रहा। पता क्या करें? यहाँ पेट्रोल पंप कहाँ होगा? पेट्रोल पंप यहाँ पर नहीं, दूसरी जगह पर उसका बस पीछे हमारे वाटरफॉल इसी तरफ है। हाँ वाटरफॉल। अब क्या करें? पेट्रोल का क्या करना है? जी किस चीज के? अच्छा, ये कौन सी एंट्री है ये? पेट्रोल पंप ऐसे ही खुला मिल जाएगा। खुला कहाँ मिलेगा? ये वाले फर्स्ट वाला शॉप दिख रहा है, हाँ वहाँ से मिल जाएगा। वो डाल देगा वो। हाँ डाल देगा। ठीक है, कितने दिन आपको दूसरे है? ये वैसे कौन सी एंट्री है? कौन सी एंट्री है ये? स्पेशल ले गया, लोकल टैक्स। ठीक है। देखना पीछे, देखना पीछे गाड़ी ये कितना आएगा? 110 का आएगा। 110 लीटर? हाँ जी, 100 का डाल दो। 100 का बहुत होगा। हाँ बहुत। वैसे इतना तो महंगा नहीं है पेट्रोल। मैं पेट्रोल डलवाता हूँ, डिक्की वगैरह खोलता हूँ और देख के आना। तो पैसा बर्बाद बहन चोद। ये तो देखिए मैं अपना वाटरफॉल कितनी दूर है। अभी है 3 किलोमीटर। गाड़ी हमारे पीछे से आ रही है ना कि आगे से। आगे स्कूटी ले आके खड़ी कर सकते हैं? खड़े करने में ओह माय गॉड, ये राइडर पार्किंग, यहाँ पार्किंग है और ये पार्किंग है यहाँ पर। You can park your vehicle here. वाटरफॉल देखने जा रहे हैं। वीर से स्टे करने के यहाँ पे लगभग आप स्कूटी ले सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूँगा आप स्कूटी मत लो। आप लोग क्या नाम कहते हैं? कैब ले लो, क्योंकि कैब लेने से बेनिफिट होगा, रास्ता थोड़ा सा गंदा And है। you can go anywhere in Bir in 100 rupees. हाँ कैब के अंदर। स्कूटी हमने 650 के लिए, पर ये 24 आवर्स के लिए। ये वाटरफॉल देखने के लिए आपको 45 मिनट्स की ट्रैकिंग करनी पड़ेगी और ये बहुत ऊपर तक जाती है। हाँ? हाँ कहाँ है? वो गया भाई ऊपर रास्ता, तो वाटरफॉल कहाँ है? ऊपर जाके आए कैसे पता? हैं। वो लोग क्या लोग क्या कर रहे हैं? पहाड़ देख के आ रहे हैं, वाटरफॉल देखने आ रहे हैं। हो सकता है पहाड़ देखते हैं। नहीं वाटरफॉल देखने जा रहे हैं। और अभी बहुत ऊपर जाना है। वो देखो वो लोग कहाँ जा रहे हैं। वो देख वहाँ तक जाना है। कहाँ? वो एकदम हाइट पे भाई, काफ़ी हाइट पे आ गया। अभी हमें ये रास्ता चढ़ना है। हम लोगों ने वहाँ से स्टार्ट करा था, काफ़ी देर हो गए, अभी और हाइट पे जाना है। चलो चलते हैं आगे। घर कहाँ है आपके? दिल्ली। बहुत अच्छा वाटरफॉल अंकल, यहाँ पर बहुत टूरिस्ट आते होंगे। बहुत ऊपर गए आप? ऊपर नहीं, बिलिंग नहीं गए? अभी जाना है, कल जाना है। बिलिंग बहुत अच्छी है। बिलिंग से आगे राजगुंडा आता है, वो भी बहुत। वहाँ क्या है? वहाँ गाँव ऐसे मतलब देखने के लिए सीनरी अच्छी है। ओके, अभी कितना दूर होगा? अभी बस आ गया अभी।
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. अगर आप लोगों को रास्ता नहीं पता चलता तो गांव के लोकल आपकी हेल्प करने आ जाते हैं। लोग यहाँ पे बहुत अच्छे हैं। अच्छा, जो लोग आते हैं उनको रास्ता नहीं पता चलता, आप लोग बताने आ जाते हो? मतलब जिन लोगों को रास्ता नहीं पता आप लोग बता देते हो? आते हो? स्कूल जाते हो? अच्छा, टूरिस्ट घुमाते रहते हो? अच्छा, स्कूल जाते हो? अभी तो छुट्टी होगी कोविड की वजह से। क्या कर रहे हो घर पे? घुमा रहे लोगों को। अच्छा काम कर रहे हैं यार। रास्ता थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा गंदा है। वाह, यहाँ पे लोग होंगे। सीढ़ी से ऊपर जाना है? ओ तेरी, इतना डेंजरस? वाह। मैं होप करता हूँ कि आपको ये वाला व्लॉग काफ़ी अच्छा लगा। आज के चक्कर में मैंने अपने पैर गीले करवा लिए हैं, देख सकते हैं ये पैर गीले हो चुके हैं। पैर नहीं, शूज़ के अंदर शायद पैर होते हैं ना, तो पैर तो सूख जाएंगे ना, शूज़ सूखने में टाइम लगता है। तो अभी हम चल रहे हैं। काफ़ी अच्छा था वाटरफॉल, हमने काफ़ी सारी पिक्स यहाँ खींच लिया भाई है। अब हम लोग चल रहे हैं, इस व्लॉग को मैं यहीं एंड करता हूँ। कल हम लोग पैराग्लाइडिंग करेंगे और भी काफ़ी जगह में एक्सप्लोर करेंगे। कल आपको मिलेंगे जल्दी। टिल देन बाय।